इतना छू नहीं पा रहे थे सर। ये चीज को तो मना कर देते हैं ना डॉक्टर। अब मैं तुम्हें क्या बताऊं, ये हमारे, आप कहाँ से सर? सर हम आजमगढ़ से हैं। आजमगढ़ से? जी सर। मेरे ख्याल से आजमगढ़ से पेशेंट हो रहा है ये कोई शायद। अच्छा, जैसे आजमगढ़ से आप आए तो आपको ये प्रॉब्लम कब से थी साइटिक तो सर 2 महीने से था दिक्कत। डॉक्टरों ने बेड रेस्ट बोला था, तो 1.5 महीने से बेड पे ही था। लेकिन आपकी वीडियो देखता था सर, तो फिर वहीं से मैं अपना जो है हिम्मत बना और आपके पास पहुंचा सर। अच्छा, ये बताइए कमर में दर्द कब से रहता था? 2 महीना पहले से सर। अच्छा, तो इतना तेज होगा एकदम जो पैर भी कवर कर लिया आपका? नहीं सर, जैसे हमें 2 महीना से अचानक हुआ। अचानक? जी सर। अच्छा, तो L4 L5 में दिक्कत बताया था MRI में। अच्छा अच्छा, आपको बेड रेस्ट में कोई आराम नहीं मिला? नहीं सर, कोई तो अब ये बताइए, हमने ट्रीटमेंट दिया तो आपकी अब कंडीशन कैसी है? जी सर, अच्छा है, बहुत आराम है। बहुत आराम है। जी। आप कोई नबने में, कहने में, नीचे बैठने में, कोई झुकने में कोई दिक्कत तो नहीं है? थोड़ा सा मैं एक चीज और बताऊं, आप देखें, इधर खड़े हुए आप, ये झुक के दिखाएं थोड़ा सा, ठीक है। ये झुकने में थोड़ी सी अभी दिक्कत है, ये खत्म करेंगे। नीचे ऊपर बैठ के दिखाओ थोड़ा सा, ये वजन उठा के देखने, कोई वजन उठाने मेरे करते उठाओ, बिल्कुल उठाओ। तो थोड़ा मेरे लिए सर आप देखने थोड़ा सा, ये वजन देखिए। इनकी तरफ से मैं बता रहा हूँ, इनकी तरफ से। ये बताइए आप हैं कहाँ से? उत्तराखंड, बड़ी गढ़वाल। और सर करते क्या थे आप? मैं पहले ड्राइविंग करता था, जब से लॉकडाउन था तब से घर में हूँ। अच्छा, ये बताइए, मैं बता रहा हूँ क्या, ये एवियन और दूसरे पैर में भी इनकी परेशानी आ गई, ऐसी है ना? जी। और ये कमर में कब से था? 2.5 साल हो गए। 2.5 साल। क्या ये लगता है कि यहाँ भी चढ़ गए? कुछ नहीं कर पा रहा था मैं काम। कुछ नहीं कर पा रहे थे। अच्छा, तो डॉक्टर ने तो सीधा सीधा तुम्हारा ऑपरेशन बोल रखा होगा? नहीं, वो बोले कि आप थेरेपी कराओ, कोई अच्छा थेरेपिस्ट हो। मैंने तो बहुत पैसे लगा दिए, लेकिन कहीं नहीं फर्क पड़ा था। आईडी से कितना लगा दिया होगा? मैंने 2 लाख रुपए लगा दिए। मैंने 2 लाख रुपए लगा चुके। अच्छा, ये बताइए, मैंने तो आज तो मैं ट्रीटमेंट दिया, शायद पहले दिया होगा, ये एक आध और दे चुका हूँ। आज तीसरा दिन है। तीसरा दिन है। मैंने ट्रीटमेंट क्या दी है आपको? सिंपल से करे, यहाँ बहुत अच्छा आराम मिला मेरे को, झुकने लग गया, नहीं, बैठने आज मैंने सही ट्रीटमेंट दिया तुम्हें, क्योंकि मेरा आज लास्ट दिन है। क्योंकि आज जो बृहस्पतिवार है, इसमें क्या है, पेशेंट कम हो जाते हैं, तो हमें थोड़ा सा मन को सुकून होता है, तो हम ढंग से ट्रीटमेंट देते हैं। हाँ, तो मतलब आज ट्रीटमेंट दिया है, तो आज क्या नाम है, ये कूले कूलों में आराम मिला है? बहुत आराम मिल गया। ये आपके तो एक बिल्कुल ऑपरेशन के एवियन है, सिर्फ ऑपरेशन के, और ऑपरेशन में भी आप ठीक नहीं हो सकते, इतना झुक भी जाते हैं। बहुत आराम लगा आपका? बहुत आराम। ये बताइए, आपको क्या ऐसी उम्मीद है कि हाँ मैं ठीक हो जाऊंगा, अब ऑपरेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी? ऑपरेशन जरूरत पड़े, मैं विश्वास से आया हूँ यहाँ की, यार ठीक होके जाना मुझे। हाँ, ठीक तो हो जाओगे? हाँ जी, बिल्कुल ठीक हो गए। और दूसरी बात ये, जो हमने बताया वो आप फॉलो करेंगे। इसके अंदर की सारी सरसों का तेल गर्म करके फुल एक्सरसाइज कराना, चाहे कमर पर खुंदवाना, चाहे पैरों पर चढ़ के किसी को खुंदवाना, ये करना है बिना डरे। कोई डरने की जरूरत नहीं है, कोई चीज नहीं टूटती। ठीक है, आप खुश रहें और परेशान ना हो। ठीक है।